क्यूटी जी आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं, आपसे पर्सनल बात करना चाहते हैं, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो क्यूटी जी, आपके फैमिली वाले आपको कॉल किए हैं, आपको दिल से याद कर रहे हैं, कुछ शेयर करना चाहते हैं, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो क्यूटी जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। क्यूटी जी, आपका फ़ोन बज रहा है और आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। सो प्लीज़ पिक अप द कॉल क्यूटी जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल।